एक बिल्ली का छोटा सा प्यारा सा बच्चा खड़ा होता है और गेंदर के आगे आ जाता है। गेंदर उसको देखता है और खाने की कोशिश करता है। वो बिल्ली का बच्चा भाग जाता है और गेंदर उसके पीछे लग जाता है। तो अचानक बच्चा घर जाता है, उसको चोट लगती है। जैसे ही देखता है तो गेंदर को किसी ने बहुत जोर से मारा होता है और वो जमीन पर गिर रहा होता है। जैसे ही बच्चा देखता है तो शेर आ रहा होता है। शेर उस बच्चे को प्यार से उठाता है और उसे अपनी पीठ पर उठाकर घर की तरफ ले जाता है और बच्चा खुशी खुशी घर जाते हुए शेर का शुक्रिया अदा करता है।